कैसे पेंटिंग से पब्लिक को डराया है। पब्लिक को ऐसा लगे कि पेंटिंग नहीं रियल लड़की है, मेरी पेंटिंग कैसे बनाऊंगा मैं। जितनी जल्दी हो सके जितनी जल्दी बनाऊंगा, इतनी भी अच्छी बनाऊंगा। अब तो बस बनने वाले है, उससे पहले आप। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। वाह, मैंने कितनी अच्छी पेंटिंग बना दी। इस लोगों को जरूर यकीन होगा कितनी भी अच्छी पेंटिंग बना सकता है।